अक्सर सुना जाता है कि शेफ खाना बनाने वाले लोगों को लाइटली लेते हैं लोग। इफ यू आर शेफ इन इंडिया यू डोंट नो योर वैल्यू। इन इंडिया यू आर सर्वाइविंग। इफ यू कैन कम टू ऑस्ट्रेलिया देयर इज मैसिव जॉब्स इन हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री। सो टुडे आई विल इंट्रोड्यूस यू वन ऑफ द प्रोमिनेंट पर्सन फ्रॉम हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री, मिस्टर एरन सिल्वर, हु इज डीलिंग विद इंडस्ट्री फ्रॉम लास्ट सेवरल इयर्स। सो बिफोर आई टॉक टू एलन सर, आई शो यू द सीक वेबसाइट। इट्स सीक वेबसाइट वेयर आई पुट शेफ जॉब्स एंड देयर आर 7,646 जॉब्स। सो लेट्स अभी बात करते हैं एलन सर से। 7,646 नौकरियां पड़ी हुई हैं सी की वेबसाइट पे और कम से कम तनख्वाह 5 लाख रुपया है। सो देर आर मैसिव शॉर्टेज इन ऑस्ट्रेलिया। लेट्स टॉक टू एलन सिल्वर सर। सर So the shortage is been there, and it's a very exciting profession, one in which you need to be trained properly, and one in which you need to be dedicated in terms of your capacity to work hard, learn hard, and ultimately you'll be in great demand and you'll earn good money. What type of chef things are available in Australia? Oh, I think it goes right across from starting with being a kitchen hand right through to being a head chef. So all type of And hospitality people. absolutely, absolutely. And you're looking at very different sorts Well, of there's people. massive demand. Well, that's right. And you only have to come to our institution, and you can come to the front of the institution and maybe work in the tap house, or maybe work upstairs in the theatre, or you can go and look it around. If you go walk up and down the street, there'll be many jobs available to you in terms of very top class type restaurants, from a hotel scenario to a restaurant scenario. So it's an exciting time to be a chef in Australia. I've been And to your school. I have already seen your facility. I don't think so anyone in Australia have that kind of quality. well, you're talking about an institution that's multifaceted. You're talking about an institution that runs a successful restaurant, come bar establishment. I think in the last 2 weeks we would have had maybe on an average 300 to 400 people upstairs in the theatre every night of the week, drinking, eating. Some of them drinking, eating downstairs before they went upstairs to watch a show. And at the same time, there are three massive training kitchens. One and at the back of the restaurant area, a kitchen that can cater for something like 300 to 400 people upstairs. And I think we hosted, I think just recently, the Christmas party for the current Australian Labor Party. So we do many, many How things. old is the school? School's been around, I think it's maybe 12, 13 years now. 3 years. 13, Oh, 13. wow. How many students do you have till graduated? Wouldn't know, but it's in the thousands. So, जैसे आपको मैंने बताया है कि ये इकलौता ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसकी शुरुआत की गई लोगों को सही जानकारी देने के लिए। अगर आप भारत में शेफ का काम करते हैं 10-20-50 हज़ार रुपये में जान निकल जाती है आपकी, यहाँ 5 लाख रुपए से काम शुरू हो रहा है। और इस काम की जिन आदमी ने शुरुआत करी है कोई और नहीं है, तो भी भारत माता के सपूत हैं जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया में आके नाम रोशन किया है अपने भारत का, अपने लोगों का। आज तकलीफ है ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे स्टूडेंट्स को, इंस्टीट्यूशन को, कि वाई ऑस्ट्रेलियन कॉलेज ऑफ ट्रेड इज प्रमोटिंग क्वालिटी एजुकेशन। सो तभी आना स्कूल में अगर तुम्हें कुछ करना है। दे डोंट नीड डॉजी स्टूडेंट्स, दे ओनली नीड जेन्युइन स्टूडेंट। अगर आप भारत में शेफ हैं, चाहते हैं जिंदगी बनाना, तो हमें संपर्क करिएगा। जाते जाते मैं एक मैसेज लूंगा भाई साहब से। नमस्कार, नमस्कार बहुत विद्या बधाई जी, के पात्र हैं, थैंक यू सो मच। बहुत कुछ किया आपने बच्चों के लिए, जिंदगी बना दी लोगों की। बस यही है कि
हम भी एक आम स्टूडेंट थे जी इंडिया से, जी अगर इंडिया में होते तो आज रोजी रोटी का भी प्रॉब्लम होता है यहाँ पे, जी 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 वहाँ से स्ट्रगल करके मतलब हमारे तो खानदान में ही कोई विदेश नहीं आया था, जी जी पासपोर्ट भी मैं पाला बनाने वाला हूँ अपने घर का। जी इस कंट्री में जब आया अकेला उतरा एयरपोर्ट पे, पूरे जी शहर में किसी को नहीं जानता था, आज शायद शहर में बहुत कम लोग जो हमारे को नहीं जानता है। जिंदगियां बनाई हैं आपने लोगों की। मैं 2 दिन में आपके साथ रह रहा हूं, मैं आपके जैसा आदमी नहीं देखा जिसने अपना धर्म, अपना कल्चर, अपने लोगों को साथ लेके चले हैं। आपके होटल रेस्टोरेंट के अंदर यहाँ पे हर तरह का खाना बनता है, उसके बावजूद आप अपने धर्म के साथ, अपने कल्चर के साथ खड़े। ये तो देखिए, जिसका रूट मजबूत होता है, जी जिसका संस्कार है, जी परिवार का संस्कार है, वो चाहे आप इंडिया में रखिए चाहे आप दुनिया के किसी कोने पर लेके जाइए, संस्कार लोगों का बदलता नहीं है। मेहनत तो हमारे खून में होता है, हमारे जी इंडियन के खून में मेहनत है। जी तभी आज के दिन में ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा प्रगति करने वाला अगर कोई कम्युनिटी है जी तो इंडियंस का है। हाँ, सिर्फ ऐसा है हॉस्पिटैलिटी के फील्ड में नहीं, रियल स्टेट में देख लीजिए। बहुत लोगों के लिए मोटिवेशन है आप, बहुत कुछ किया आके आपने। आज ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न में कोई आदमी नहीं है ऐसा स्टेट में जो आपको नहीं जानता। इस टाइम बहुत सारे लोग आपको भारत में देख रहे हैं, वो लोग देख रहे हैं जो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जिनकी अलग अलग मजबूरियां हैं। आपने भी भारत में बहुत काम किया है हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में। आप अपने दिल से बताइए, एक मैसेज छोटा सा दीजिए कम्युनिटी को, जो लोग हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, उनके लिए ऑस्ट्रेलिया में क्या फ्यूचर है? देखिए, मैं हॉस्पिटैलिटी आज का नहीं, बहुत 1997 से मैं हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के अंदर हूँ। सबसे पहले मेरा शुरुआत इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट गोवा से शुरुआत हुआ, वहाँ पर मैंने 3 साल पढ़ाई किया। उस पढ़ाई के बाद 6-8 महीना मैं इंडिया में काम किया, लेकिन वो मज़ा नहीं आ रहा था काम करने में, तो फिर हमने डिसाइड किया कि ऑस्ट्रेलिया का पढ़ाई किया जाए। यहाँ पे आके मैं ऑस्ट्रेलिया का वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज जो हॉस्पिटलिटी के अंदर है उसको बोलते हैं विलियम एंगल्स, उधर पढ़ाई किया। उस पढ़ाई करने के बाद मैं यहाँ का वन ऑफ द लीडिंग होटल के अंदर करीब 4-5 साल काम किया, और उन 5 साल के दौरान हमारे को 5 साल तो ज़्यादा बताया, 3 साल के अंदर मेरे को 5 प्रमोशन दिया गया उसी होटल के अंदर में, जहाँ पे मैं सबसे यंग एक्स शेफ बना हुआ था, सीनियर सू शेफ विद इन 3 ईयर्स, स्टार्टिंग फ्रॉम कॉमी सू शेफ आई बिकेम अ सीनियर सू शेफ विद इन 3 ईयर्स, दैट वॉज अ बिग अचीवमेंट। उसके बाद हमारे को जो वहाँ का हेड था हमारे होटल का, वो बुलाया, बोलता है कि 2 तरह का लोग होता है, एक घोड़ा और एक गधा, और तेरे को मैं घोड़ा समझता हूँ, और इस इंडस्ट्री में इसके ऊपर बहुत कम इंडियन लोग आगे आगे गया है, जो इसके बाद बहुत कम लोग इसके ऊपर पहुंच पाता है। तो तेरे पास 2 ऑप्शन है, या तो तू कंटिन्यू करो क्योंकि आगे का 2 पोजीशन है वो ब्लॉक्ड है, या तू अपना कुछ कर लो। तभी मैंने डिसाइड किया कि मैं अपना खुद का रेस्टोरेंट शुरू करूँगा, तो वो शुरुआत हुआ हमारा बिजनेस में आने का। उसके बाद समय बीतता गया, कॉलेज के बिजनेस में आया। ये बिजनेस में मैं पैसे के लिए नहीं आया था, क्योंकि एक पैसन था, क्योंकि जो इंडिया में भी पैसन था यहाँ पर भी पैसन था लोगों को अच्छा ज़िंदगी देने का। जो स्टूडेंट इंडिया से आता है उसको घर का फील कराने का, कोई भी प्रॉब्लम हो मैं बड़े भाई की तरह सबको, मेरे कॉलेज हमारे पास 2007 से है, हमने स्टूडेंट को एक एक पैसा का जरिया ना देखा, हमने हमेशा स्टूडेंट को अपने परिवार का पार्ट समझा। यही कारण है कि जो भी स्टूडेंट हमारे कॉलेज में आया, हमारा रिटेनिंग जो जो वो है रिकॉर्ड है नियरली 95-98% रहा हमारे पास, क्योंकि हम वो देना चाहते हैं जो लोगों को चाहिए। 2 तरह के स्टूडेंट आ रहे हैं इस कंट्री में, लेकिन आप भी, आपको एक सच्चाई बता देता हूँ यहाँ पे, जो सही रास्ते में सही ढंग से पढ़ाई किया है वो कभी भी प्रॉब्लम इस कंट्री के अंदर नहीं आया है, वही प्रॉब्लम में आ रहा है जो एक कॉलेज से दो कॉलेज से 4 कॉलेज जा रहा है, गलत बातों को फॉलो कर रहा है। ये कंट्री बहुत ही जेन्युइन है, अगर आप सही काम करोगे तो। जो मेरे ऐसा साधारण व्यक्ति जो एक छोटे से बिहार के शहर से आके आज यहाँ पे इतना कुछ कर रहा है, तो कोई भी
इस कंट्री में अगर सही ढंग से किया जाए, कोई भी आदमी आता है सही ढंग से कोई काम करता है तो हर कुछ संभव है। तो हमारा कहना है कि जैसे अभी आपको एलन बता रहा था, इंडिया में 30,000 40,000 50,000 का नौकरी खोजने में मैंने आदमी बहुत परेशान होता है। मैं भी काम किया, मैं जब काम शुरू किया था इंडिया में तो हमारा सैलरी 2,500 रुपया था। वहाँ से ऑस्ट्रेलिया आया, सीधे लाखों में पैसा कमाने लगा जब मैं स्टूडेंट था। तो अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ा है। अभी तो आपको एक वेबसाइट दिखाया गया है, हर रेस्टोरेंट के बाहर में आज के दिन में स्टिकर लगा हुआ है कि सेफ्स वांटेड, सेफ्स वांटेड। और खुशकिस्मती से इंडियन सेफ्स आर इन एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली बिग डिमांड इन एवरी सिंगल रेस्टोरेंट, क्योंकि मेहनत हमारे खून में है। और जिसको पूरा ऑस्ट्रेलिया पसंद करता है, तो अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के अंदर एज ए सेफ, तो सेफ एक पैसा कमाने का जरिया नहीं है, जैसे अब तो ये कला है, जैसे एक सिंगर होता है उसी तरह ये कला है कि खाना बनाना एक कला है। इसको सिर्फ एक प्रोफेशन से मत जोड़िए। अगर आपके अंदर इस कला, आपके पास वो कला है, ये कला को सीखना चाहते हैं, सही इंस्टीट्यूट में जाइए, बराबर पढ़ाई कीजिए, सारा रास्ता ये आपको सक्सेस की तरफ ले जाएगा। गर्व है आपके ऊपर, आपने भारत माता का नाम रोशन किया है। सो नाउ वी कम टू मिस्टर एलन सिल्वर। एलन सर, द लास्ट मैसेज फॉर द हॉस्पिटैलिटी स्टूडेंट्स। Well, my message would be come and study in Australia. Come and study at a reputable college, one that cares about you, and one that will hopefully get you into a really good career in this country, and one that you can take back home and be very proud of. So you can be a great chef in Australia, work here, work hard, but also if you want a career in India, in some of the top hotels in India, come to ACOB. And we'll make sure that we really look after you and give you a very good experience. Thank you very much for such a great opportunity to our people. And well, I think long live Australia. And long live cricket. Mm-hmm. Thank you. Take care.